contact with Syrian militants who are youth channel must be. On camera. अब हर सुबह होगी मस्ती और रोमांच से भरी। मस्ती के साथ करें दिन की रोमांटिक शुरुआत। देखिए मॉर्निंग मस्ती रोज सुबह 7 बजे। लंच वापस आया, मतलब सस्ता शैम्पू महंगा पड़ गया। आओ हेड एंड शोल्डर्स, ये रखे आपको 100% तक डैंड्रफ फ्री। अब डैंड्रफ महंगा नहीं पड़ेगा, गारंटी। किसी भी माहौल में ना आप रुकेंगी ना आपकी स्किन। सेटाफिल मॉइस्चराइजिंग लोशन के साथ ये स्किन को डिफेंड करे सेंसिटिविटी के 5 सेंस से। सेटाफिल, हम स्किन की सुने तुम दिल की सुनो। अरे जोड़ी नंबर 1 ये मैयर का सीन। The hottest tires. Everything under 499. Sale number 1. Wait. Download the app. To shop now. नमस्ते सर। सर हमने अपनी कोशिश के अनुसार इसमें जो है काम किया है और मैं बताना चाहता हूँ कि इसमें इसका 2 सेक्शन है, लेफ़्ट एंड राइट। तो एक सेक्शन का ऐसी इसमें फेल कर रखा है जो कि मिलना मुश्किल है ओल्ड मॉडल होने के कारण। तो एक सेक्शन का इसका ऐसी काम का है जिसको मैंने अभी काम किया है और वो हमारा बज रहा है। तो नॉर्मल सी बात है, ये हमारा सप्लाई हो गया और सप्लाई के बाद में ये हम जैसे टीवी कनेक्ट करते हैं या फिर हम ऑक्स लीड मोबाइल से बजाते हैं, तो उसके लिए हमें यहाँ पे जो 2 पॉइंट है, इसमें 2 पॉइंट है लेफ़्ट और राइट। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है कि इसका एक सेक्शन जो है ख़राब है, तो ये राइट सेक्शन जो है इसका ख़राब है। आप चाहें तो इसमें सिंगल लीड लगाएं ऑडियो का, या फिर चाहें तो आप डबल लीड लगाएं। फ़र्क एक ही पड़ना है कि ये सिंगल ही बजेगा। जैसे मैं अभी इसको खोल दिया है राइट वाले का, और अभी मैं आपको एक बार इसमें सप्लाई दे करके बजा करके सुनाता हूँ। ये हमारा एक स्पीकर हो गया। मैं इसमें वायर लगा ही छोड़ देता हूँ ताकि आप जो है इसमें सिर्फ यहाँ पे ज्वाइंट कर दें। तो एक हमारा ये स्पीकर हो गया। चाहे तो इसमें 2 स्पीकर भी आप लगा सकते हैं ऐसे ज्वाइंट करके। अब मैं इसमें सप्लाई देता हूँ। जैसा कि मैं अभी चेक कर रहा हूँ ये सेटअप बॉक्स से, ये मैंने सिस्टम का जो है सप्लाई दे दिया है। सिस्टम में लाइट आ गया हमारा। जहाँ से हम ये ऑक्स करेंगे, ये हमने ऑक्स कर दिया। ये हम सप्लाई सेटअप बॉक्स का दे देते हैं। तो सेटअप बॉक्स का सप्लाई देते ही हमारा साउंड बजने लगा, जबकि हमने अभी एक स्पीकर यहाँ पे लगा रखा है। वॉल्यूम थोड़ा तेज़ करके दिखाते हैं। ये हमारा ये स्पीकर का हो गया। और यही चीज़ हम जो है इस स्पीकर को यहाँ से निकाल के और यहाँ पे लगा देते हैं। तो हमारा ये भी बज रहा है। थोड़ा साउंड बढ़ाते हैं। अब आप कहेंगे जो
ये पॉइंट भी चालू कर देने के लिए, तो यहाँ का ये पॉइंट नहीं चालू होगा और यहाँ का नीचे वाला पॉइंट चालू नहीं होगा। क्यों? तो इसका एक ऐसे ही खराब हो रखा है और यहाँ पे जो एक ही पॉइंट लग रहा है, इसका भी कारण वही है कि जब एक सेक्शन ही खराब है तो एक सेक्शन हमारा यहाँ भी लगाएं ना लगाएं कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब इसमें अगर हम लगाएंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। यही ऑडियो अगर हम इसमें लगाएंगे ऑक्स तो बज रहा है। तो मैं अपनी तरफ से कोशिश किया है। आई होप कि आपको संतुष्टि मिला है। अब इससे आगे मैं इसमें काम करने में सक्षम नहीं हूँ, क्योंकि ये ऐसे अभी मिलना मुश्किल हो जाएगा सर, इस वजह से। काफ़ी ओल्ड मॉडल होने की वजह से ये हमारा अब नहीं मिल रहा है। तो थैंक यू सो मच।